सूखा गुलाब। सामने पार्क में कुछ नई उम्र के लड़के लड़कियों का ग्रुप दिखाई दे रहा था। सबके हाथों में गुलाब के फूल थे। शायद यह प्रेम के इजहार के हफ्ते के पहले दिन की शुरुआत थी। मुक्ता पार्क के कोने की बेंच पर अकेली अपनी तन्हाइयों के साथ बैठी इन बच्चों को देख रही थी। आज शायद सभी अपने दिल के जज्बातों को जाहिर कर देंगे, पर यह नहीं पता यह प्यार का पहला कदम कितना सच्चा होगा और कितना केवल समय व्यतीत करने वाला। मुक्ता अपनी बीते दिनों की यादों में पहुंच गई। सचिन उसका बचपन का साथी था। दोनों के घर पास पास थे। दोनों घरों में बहुत मधुर संबंध थे। दोनों साथ साथ पढ़ते, साथ खेलते हुए पता न कब युवावस्था में पहुंचकर सतरंगी सपने देखने लगे कि महसूस ही नहीं हुआ दोनों कॉलेज में पहुंच गए। आज रोज डे था। जब वह कॉलेज पहुंची तब देखा सचिन गुलाब लेकर खड़ा हुआ है। वह थोड़ा शर्माई। उसने कहा, अरे इसमें शर्माना कैसा, हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं। समय बीतता गया, कभी एक दूसरे से प्यार का इजहार नहीं करा। मुक्ता के घर में उसकी शादी की बात चलने लगी। सचिन आगे की पढ़ाई विदेश में जाकर करना चाहता था। मुक्ता ने बहुत हिम्मत करके सचिन से कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। सचिन उसको देखता रहा। बोला, मुक्ता हम केवल अच्छे दोस्त हैं। इस नज़रिए से मैंने कभी नहीं सोचा। मुक्ता ने कहा कि तुम्हारा गुलाब देना क्या प्यार नहीं था? सचिन ने कहा, मित्रता वाला प्यार था। मैं अभी पढ़ाई करने विदेश जा रहा हूँ, उसके बाद शादी की सोचूंगा। वह रोती हुई घर आ गई। कल उसे भुवन के घर वाले देखने आ रहे थे। भुवन अच्छे संपन्न घर का लड़का था। बहुत बड़ा व्यापार था। आए दिन विदेशी दौरे लगते रहते थे। मुक्ता सुंदर थी, शिक्षित थी। भुवन के घर वालों को पसंद आ गई। भुवन देखने नहीं आया, पर शादी तय हो गई। शादी में तारीफ कर रहे थे, वह बहुत सुंदर था। पर मुक्ता को भुवन की एक बात खटक रही थी। वह था भुवन के चेहरे पर झलकता घमंड। शादी होकर जब ससुराल पहुंची, बहुत धनी लोग थे। भुवन से जब उसकी बात हुई तब उसने कहा, तुम्हें यहाँ किसी बात की कोई कमी नहीं होगी, पर मेरी जिंदगी में दखल मत देना। बस समय बीत रहा था। अपने दिल की पीड़ा किससे कहती। बस वह भुवन के बिस्तर की साथी थी, क्योंकि वह पति था, उसका अधिकार था। मायके में सब बहुत खुश थे कि लड़की बहुत धनवान परिवार में है। माँ की दी हुई शिक्षा की लड़की 2 घर की लाज होती है, निभा रही थी। आज जब वह अपनी किताबों को देख रही थी तो वह सूखा गुलाब उसमें रखा दिखाई दिया। कहीं दूर गाना बज रहा था, मिले न फूल तो कांटों से दोस्ती कर ली। फूल तो कांटों से दोस्ती कर ली, मिले न फूल तो कांटों से दोस्ती कर ली। इसी तरह से